हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू टेक्निकल वर्ल्ड वन। मैं पूनम हाजिर हूँ एक और नई वीडियो के साथ। आज के इस वीडियो में मैं आपको लेके चलती हूँ बेंगलोर इंटरनेशनल एग्जीबिशन सेंटर में। और आज के इस वीडियो में मैं आपको एक्सकावेटर जो सभी कंपनियों ने लॉन्च किए हुए हैं बस उसी की जानकारी दूंगी। और यहाँ से पर विदेशों से बहुत सारी कंपनियां अपने अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करने के लिए आई हुई हैं। आज के इस वीडियो में आप सब देखिए कि कौन कौन सी कंपनियों ने एक्सकावेटर लॉन्च किए हैं। मेरा आज का ये वीडियो एक्सकावेटर से रिलेटेड है और इसमें टाटा मोटर कंपनी की भी प्रोडक्ट हैं, आप देखिए। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए लाल रंग के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल के न्यू नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और घंटी को दबाना ना भूलें।